फ्रेंड्स, वेलकम टू मुस्कान मंचीज। तो चलिए चलते हैं सतना के बीबी बेकर्स यानी बर्पिंग बी में, जिनके मेन्यू में काफ़ी बढ़िया बढ़िया टेस्टी और यूनिक डिशेस थी, जिनमें से मैंने चोको पैनकेक ऑर्डर किया था और ये देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा था। लुक एट इट एंड यू गाइस हैव टू बिलीव इट, इट्स सुपर डिलीशियस। इनके चॉकलेट की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया थी, मुंह में डालते ही एकदम चॉकलेटी। इट्स अ मस्ट ट्राई हियर। फिर मैंने मंगवाए थे रेड सॉस रेवियोली पास्ता, जिसको देखकर मेरे मुंह में पानी आ रहा था क्योंकि इसकी स्मेल भी बहुत डिलीशियस थी। रेवियोली के अंदर चीज़ की फिलिंग थी और सॉस भी काफ़ी डिलीशियस था, जिसमें फ्रेश और एकदम बढ़िया सी वेजिटेबल्स भी यूज़ की गई थी। इट्स टू यम। अगर आप सतना में हो, इट्स अ मस्ट ट्राई कैफ़े। I hope you like my video. Bye bye.